Hello everyone, welcome to my YouTube channel Biology by Arshi. In this video I have covered the changes in class 12 NCERT biology book 2018-19. You can like, share and subscribe to my channel if you find the video informative. Also press the bell icon to remain updated about my latest videos. I have also uploaded chapter wise videos of class 12 syllabus and I will also be uploading the videos in future. Now let's see the changes one by one. Firstly, page number 6 of your book. सबसे पहले page number 6 जो आपकी book में है, उस page पे देखिए यहाँ पे दो नए topics add किए गए हैं, encestation और sporulation. Encestation क्या होता है? जब unfavorable condition होती है, तो amoeba अपने pseudopodia को withdraw कर लेता है और three layered covering बना लेता है अपने चारों तरफ. उस process को कहते हैं encestation. Under unfavorable condition, the amoeba withdraws its pseudopodia and secretes a three-layered hard covering or cyst around itself. This phenomenon is termed as encestation. और जब favorable conditions आती हैं, तो जो pseudopod जो amoeba है, वो divide करता है, divide करके जो उसका cyst होता है, cyst से burst out होके वो बाहर निकल जाता है और इस process को हम sporulation कहते हैं. When favorable conditions return, the encysted amoeba divides by multiple fission and produces many minute amoeba or pseudopodiospores. The cyst wall burst out and the spores are liberated in the surrounding medium to grow up into many amoebae. This phenomenon is known as sporulation. Then let's go to page number 8 of your book. There is one paragraph about fragmentation that has been added. Fragmentation के बारे में एक paragraph add किया गया है. Obviously, since the formation of these structures does not involve two parents, the process involved is asexual. In some organism, if the body breaks into distinct pieces, each fragment grows into an adult capable of producing offsprings. Example, Hydra. This is also a mode of asexual reproduction called fragmentation. कुछ ऑर्गेनिजम्स में बॉडी ब्रेक होती है डिस्टिंक्ट पीसेस में, अलग अलग पीसेस में या फ्रैगमेंट्स में, और हर एक फ्रैगमेंट केपेबल होता है एक नया ऑफस्प्रिंग बनाने के लिए. एग्जांपल हाइड्रा. और इस तरह के मोड ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन को हम फ्रैगमेंटेशन कहते हैं. चैप्टर नंबर 1 की मैंने दो वीडियोज़ ऑलरेडी अपलोड की हुई हैं अपने चैनल पर विद वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन फ्रॉम एनसीईआरटी, फ्रॉम द लेटेस्ट एनसीईआरटी बुक. यू कैन ऑल्सो see this particular chapter in that video. Now let's move further to page number 51 of your book. There is one particular paragraph about menstrual hygiene that has been added. Menstrual hygiene के बारे में एक particular paragraph add किया गया है जिसमें बहुत basic information आपको दी हुई है. Maintenance of hygiene and sanitation during menstruation is very important. Take bath and clean yourself regularly. Use sanitary napkins or clean homemade pads. Change sanitary napkins or homemade pads after every 4 to 5 hours as per the requirement. Dispose of the used sanitary napkins properly, wrapping it in with the paper. Do not throw the used napkins in the drain pipe of toilets or in the open area. After handling the napkin, wash hands with soap. Next, move to page number 54 of your book. ओके हियर यहाँ पे कुछ चेंजेस है. 24 वीक्स एंड ऑफ सेकेंड ट्राइमेस्टर वाली लाइन में कुछ चेंजेस हैं. देखिए ये जो मैंने कंपेयर किया है लेटेस्ट एनसीईआरटी बुक को, वो मैंने 2015 एडिशन से कंपेयर किया है. 2015 से पहली वाली एडिशन्स में भी कुछ चेंजेस हैं और 2015 में वो चेंजेस कुछ चेंजेस को करेक्ट कर दिया गया है. तो जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला जो चेंज है 2015 वाले एडिशन में ये ठीक है, उससे पहले वाली एडिशन में इन तीनों स्टेटमेंट्स में कुछ चेंज है. 24 वीक्स एंड ऑफ सेकेंड ट्राइमेस्टर
स्टेटमेंट में चेंजेस हैं अगर आप 2015 से पहले वाली एडिशन को कंपेयर करें। फिर देखते हैं नेक्स्ट सिक्स पेज नंबर 58 ऑफ योर बुक। यहाँ पे एमनियोसेंटेसिस के बाद जो स्टैचुरी बैन ऑन एमनियोसेंटेसिस फॉर सेक्स डिटर्मिनेशन टू लीगली चेक, ये वाला जो स्टेटमेंट है 2015 में भी रॉन्ग है और इसमें जो पहली वाली एडिशन है उसमें भी कुछ चेंजेस है, तो ये वाला स्टेटमेंट अब इन्होंने बुक में चेंज किया गया है। तो पहले लिखा हुआ था कि इट इज़ अ टेस्ट फॉर सेक्स डिटर्मिनेशन, लेकिन अब उस स्टेटमेंट को चेंज किया गया है। नेक्स्ट मूव टू पेज नंबर 62 ऑफ योर बुक। यहाँ पे आपको नया टॉपिक ऐड किया गया है, दैट इज द मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी अमेंडमेंट एक्ट 2017। ये पूरा का पूरा एक्ट यहाँ पे आपको ऐड किया हुआ है। उसके बाद देखते हैं नेक्स्ट पेज नंबर 63 ऑफ योर बुक। यहाँ पे पहले जो ये हेडिंग दी हुई थी उसका नाम था सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेस, अब इस हेडिंग को चेंज करके इसका नाम हो गया है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस। नाउ नेक्स्ट पेज नंबर 70 ऑफ योर बुक। लास्ट पैराग्राफ में जो वर्ड है इन्फ्लेटेड और फुल, यहाँ पे इसमें कुछ चेंज है इस वर्ड में। 2015 में एडिशन में तो ये ठीक है, उससे पहले वाली एडिशन में इस वर्ड में चेंज है। नेक्स्ट मूव टू पेज नंबर 85 ऑफ योर बुक। यहाँ दो नए हेडिंग्स ऐड की गई हैं, पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस और प्लायोट्रोपी, जो पहले 2015 एडिशन में भी नहीं है और उससे पहले वाली एडिशन में भी ये टॉपिक्स नहीं है। इसके बाद मूव टू पेज नंबर 86 ऑफ योर बुक। यहाँ पे एक नया टॉपिक ऐड किया गया है, दैट इज सेक्स डिटर्मिनेशन इन हनीबी। ये प्रीवियस बुक्स में 2015 में नहीं है और उसके पहली एडिशंस में भी ये चेंजेस, ये पर्टिकुलर टॉपिक नहीं है। उसके बाद लेट्स मूव टू पेज नंबर 88 ऑफ योर बुक। अंडर द टॉपिक मेंडेलियन डिसऑर्डर, यहाँ पे एक नई हेडिंग ऐड की गई है, हालांकि हेडिंग में भी अभी कुछ मिस्टेक है। ये हेडिंग है कलर ब्लाइंडनेस। कलर ब्लाइंडनेस के बारे में एक्सप्लेन किया गया है, इट इज़ अ सेक्स लिंक रिसेसिव डिसऑर्डर। ये पूरा टॉपिक ऐड किया गया है कलर ब्लाइंडनेस, जो कि 2015 में भी नहीं है और उससे पहली एडिशन में भी नहीं है। अब नाउ लेट्स मूव टू पेज नंबर 90 ऑफ योर बुक। यहाँ पे एक नया टॉपिक ऐड किया गया है, थैलेसीमिया, जो 2015 एडिशन में भी नहीं है और उससे पहले वाली एडिशन में भी नहीं है। उसके बाद देखते हैं पेज नंबर 96 ऑफ योर बुक। यहाँ पर स्ट्रक्चर ऑफ पॉलीपेप्टाइड चेन में जो स्टेटमेंट है, अ नाइट्रोजनस बेस इज लिंक्ड टू द ओएच ऑफ वन प्राइम कार्बन पेंटोज शुगर थ्रू एन ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। इस स्टेटमेंट को चेंज किया गया, पहले स्टेटमेंट में ओएच ऑफ वन प्राइम पेंटोज शुगर मेंशन नहीं था। उसके बाद लेट्स मूव टू पेज नंबर 106 ऑफ योर बुक।
यहाँ पे द मशीनरी एंड द एंजाइम टॉपिक में लिखा हुआ है प्रोसेस ऑफ रेप्लिकेशन विद इन 18 मिनट्स, दैट मीन्स द एवरेज रेट ऑफ पॉलीमराइजेशन हैज़ टू बी. तो ये जो स्टेटमेंट है प्रोसेस ऑफ रेप्लिकेशन विद इन 18 मिनट्स, ये 2015 एडिशन में तो ठीक है, लेकिन उससे पहले वाली एडिशन में ये 18 मिनट्स को में कुछ चेंजेस हैं. नेक्स्ट, मूव टू पेज नंबर 112 ऑफ योर बुक. यहाँ पर जो सेलियंट फीचर्स ऑफ जेनेटिक कोड है उसमें पहले जो 6 पॉइंट्स थे उन पॉइंट्स में से सेकंड नंबर वाला जो पॉइंट है उसे रिमूव कर दिया गया है, और यहाँ पर एक नया पॉइंट ऐड किया गया है जो लास्ट पॉइंट है, यूएए, यूएजी, यूजीए, आर स्टॉप टर्मिनेटर कोडॉन्स, ये पर्टिकुलर पॉइंट को ऐड किया गया है और एक पॉइंट यहाँ पे रिमूव किया गया है. 2015 एडिशन में भी चेंज है और उससे पहले वाली एडिशंस में भी चेंज है. नाउ लेट्स मूव टू पेज नंबर 114 ऑफ योर बुक. यहाँ पर फ्रेम शिफ्ट इंसर्शन, जो स्टार्टिंग का जो पैराग्राफ है इसमें 15 में भी चेंज है, उससे पहले भी चेंज है. इसमें जो स्टेटमेंट का जो कुछ वर्ड्स उसमें रिपीट हो रहे थे और ये स्टेटमेंट भी चेंज किया गया है. फ्रेम शिफ्ट इंसर्शन और डिलीशन म्यूटेशन, इंसर्शन और डिलीशन ऑफ थ्री और इट्स मल्टीपल बेसिस, ये इस पर्टिकुलर पैराग्राफ में भी चेंज है. अब लेट्स मूव टू पेज नंबर 129 ऑफ योर बुक. व्हाट आर द एविडेंसेस ऑफ एवोल्यूशन, इस पर्टिकुलर टॉपिक में एम्ब्रियोलॉजिकल सपोर्ट ऑफ एवोल्यूशन, ये हेडिंग, ये पर्टिकुलर टॉपिक हेडिंग के साथ ऐड किया गया है. प्रीवियस बुक्स में ये टॉपिक नहीं है, 2015 एडिशन में भी ये टॉपिक नहीं है. उसके बाद पेज नंबर 158 देखिए. यहाँ केमिकल स्ट्रक्चर ऑफ मॉर्फिन में चेंज है. केमिकल स्ट्रक्चर ऑफ मॉर्फिन प्रीवियस बुक्स में 2015 में, उससे पहले बुक्स में भी इसमें अलग दिया हुआ है और इसमें ये चेंज किया गया है नया एडिशन में. नेक्स्ट, मूव टू पेज नंबर 159 ऑफ योर बुक. यहाँ पर आपको एक वर्ड दिया हुआ था लाइसर्जिक एसिड, एलएसडी, वो वर्ड यहाँ से रिमूव कर दिया गया है इस पर्टिकुलर पैराग्राफ से. नेक्स्ट, पेज नंबर 162 ऑफ योर बुक. ये जो फर्स्ट पैराग्राफ है इसका में कुछ स्टेटमेंट में चेंज किया गया है. बोथ एस एड्स एंड हेपेटाइटिस बी इन्फेक्शंस आर क्रोनिक इन्फेक्शंस, इस पर्टिकुलर पैराग्राफ में कुछ चेंजेस हैं. नेक्स्ट, मूव टू पेज नंबर 176 ऑफ योर बुक. इसमें लास्ट में जो पैराग्राफ है मिथाइलोफिलस मिथाइलोट्रोपस, इसमें 250 kgs करके एक बहुत लंबा सा स्टेटमेंट दिया हुआ था, वो स्टेटमेंट पूरा यहाँ से रिमूव कर दिया गया है. नेक्स्ट, मूव टू पेज नंबर 177 ऑफ योर बुक. यहाँ पे टिश्यू कल्चर जहाँ दिया हुआ है उसके नीचे जो वर्ड है पोमेटो उसको करेक्ट किया गया है. 2015 में तो ये ठीक है, उससे पहले वाली एडिशंस में इस वर्ड को करेक्ट किया गया है, ये वर्ड है पोमेटो. नेक्स्ट, मूव टू पेज नंबर 194 ऑफ योर बुक. इसमें जो ये सेकंड पॉइंट है मेंटेनेंस ऑफ स्टेराइल माइक्रोबियल कंटामिनेशन फ्री, इसमें हेडिंग ऐड की गई है. 2015 में ये हेडिंग नहीं है, उससे प्रीवियस एडिशंस में भी हेडिंग नहीं दी हुई है, इस पैराग्राफ को हेडिंग दी हुई है बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग. नेक्स्ट, मूव टू पेज नंबर 195 ऑफ योर बुक. यहाँ पर आपको
जो ये लास्ट पैराग्राफ में वर्ड है, द कन्वेंशन फॉर नेमिंग दीज एंजाइम्स इज द फर्स्ट लेटर ऑफ द नेम कम्स फ्रॉम द जीनस. पहली बुक्स में इस वर्ड को जीनस की जगह जीन्स लिखा हुआ था, लेकिन अब इसे चेंज करके जीनस कर दिया गया है, क्योंकि जब नेमिंग होती है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की, जो उसका फर्स्ट वर्ड का जो फर्स्ट लेटर होता है, वो जिस बैक्टीरिया से रेस्ट्रिक्शन एंजाइम निकाला गया है उस बैक्टीरिया के जीनस का फर्स्ट लेटर होता है, जीन्स का नहीं बल्कि जीनस का. उसके बाद लेट्स मूव टू पेज नंबर 221 ऑफ योर बुक. यहां पर आपको ये नीश की डेफिनेशन यहाँ पे दी हुई है. प्रीवियस बुक्स में 2015 में, उससे पहली बुक्स में ये टॉपिक नहीं है, तो यहाँ पर नीश का ये जो टॉपिक है ये ऐड किया गया है. ईच ऑर्गेनिज्म हैज़ एन इनवेरिएबली डिफाइंड रेंज ऑफ कंडीशन दैट इट कैन टॉलरेट डाइवर्सिटी इन द रिसोर्सेज इट यूटिलाइजेज एंड अ डिस्टिंक्ट फंक्शनल रोल इन द इकोलॉजिकल सिस्टम. ऑल दिस टुगेदर कंप्राइजेज इट्स नीश. तो एक ऑर्गेनिज्म में जो एक ऑर्गेनिज्म जिन रिसोर्सेज को यूटिलाइज करता है और उसका जो रोल होता है इकोलॉजिकल इकोसिस्टम में, उसको हम उसका नीश बोलते हैं. नेक्स्ट मूव टू पेज नंबर 222 ऑफ योर बुक. यहाँ ये जो स्टेटमेंट है वाटर हेडिंग में, 5 इन इनलैंड वाटर, 30-35 इन सी एंड 100 इन सम हाइपरसलाइन, इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में चेंज है. उसके बाद लेट्स मूव टू पेज नंबर 251 ऑफ योर बुक. सक्सेशन ऑफ प्लांट्स में इन प्राइमरी सक्सेशन इन वाटर, इस पर्टिकुलर पैराग्राफ में कुछ चेंजेस हैं. नेक्स्ट पेज नंबर 253 ऑफ योर बुक. न्यूट्रिएंट साइकिल के नीचे जो ये डायग्राम आपको दिया हुआ है, इस डायग्राम में जो एरो है उसमें चेंजेस किए हुए हैं. पहले एडिशन में ये एरो रॉन्ग दिया हुआ था, जहां ये फायर आपको शो की हुई है उससे पहले प्रीवियस बुक्स में रॉन्ग था, लेकिन अब इसको चेंज कर दिया गया है. नेक्स्ट मूव टू पेज नंबर 272 ऑफ योर बुक. यहाँ पर एयर एंड प्रिवेंशन कंट्रोल ऑफ पॉल्यूशन एक्ट आपको दिया हुआ है ये पैराग्राफ. कंट्रोलिंग व्हीकुलर एयर पॉल्यूशन से पहले ये पैराग्राफ ऐड किया गया. 2015 में तो है ये पैराग्राफ, लेकिन उससे पहले वाली एडिशंस में ये पैराग्राफ नहीं दिया हुआ है. उसके बाद देखिए नेक्स्ट वाटर पॉल्यूशन एंड इट्स कंट्रोल से पहला वाला जो पैराग्राफ है, एक टेबल शो किया हुआ है यहाँ पर. ये प्रीवियस बुक्स में ये टेबल नहीं शो किया हुआ है. टेबल शोइंग द मास एमिशन स्टैंडर्ड्स इन इंडिया. नेक्स्ट मूव टू पेज नंबर 276 ऑफ योर बुक. यहाँ पर आपको जो डायग्राम दिया हुआ है बायो मैग्निफिकेशन का, इसमें जो बायो मैग्निफिकेशन ऑफ डीडीटी इन एन एक्वेटिक फूड चेन, इसमें वाटर की क्वांटिटी डीडीटी 0.003 ppb चेंज की गई है. ये अर्लियर इट वाज रिटन ppm पार्ट्स पर मिलियन, लेकिन ये है ppb पार्ट्स पर मिलियन. और लास्ट में है पेज नंबर 278 ऑफ योर बुक. यहाँ पे सॉलिड वेस्ट हेडिंग के अंदर जो ये स्टेटमेंट है, ऑल दो इट जनरली नॉट कम्प्लीटली बर्न टू कम्प्लीशन एंड ओपन डम्प्स, ये स्टेटमेंट चेंज है. पहले इसमें कम्प्लीटली वर्ड मेंशन नहीं किया गया था. तो ये सारे चेंजेस हैं जो प्रीवियस बुक्स में नहीं थे, और अब की बार जो NCERT 2018-19 है उसमें ये चेंजेस हैं. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए. And also press the bell icon to remain updated about my latest videos. I have been uploading the various videos related to your syllabus. Thank you.